أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربي زدني علما واتلو عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت یہ تو نہیں پڑھا جائے گا تا کو دو دفعہ پڑھیں گے لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك ليقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فتوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوة أخي فأصبح من النادمين یہ پانچ آیات مبارکہ ہیں, پانچ آیات بینات ہیں, یہ ہیں 27 سے 31 تک, سورہ مائدہ ہے اور چھٹا سپارہ ہے, ترجمہ ابن کثیر سے ہے, اور یہ قصہ ہے, یہ بیان ہے, یہ واقعہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا. ٹھیک ہے, یہ خبر ہے آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا یہاں پر بیان کیا اللہ تعالیٰ نے. اور اے نبی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خطاب ہوتے ہوئے امت کو یہ باتیں پہنچائی جا رہی ہیں. آپ انہیں, یعنی ان لوگوں کو, اپنے امتیوں کو آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ ٹھیک ٹھیک سنائیں, یعنی حق کے ساتھ, یعنی سچی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا بیان. ظاہر سے سچی زیادہ بات اور کون سی ہو سکتی ہے, تو یہاں اس کا ترجمہ ٹھیک ٹھیک کر دیا, حق کا سنائیے یا سنائیے. جب ان دونوں نے قربانی کی تھی, اچھا یاد رہے کہ آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا نام حابیل اور قابیل بیان کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے, لیکن قرآن مجید میں آپ کو یہ نام نہیں ملیں گے اور نہ ہی صحیح احادیث مبارکہ میں یہ دونوں نام ملتے ہیں. دیکھیں, قرآن مجید جب کوئی بات بیان فرماتا ہے تو وہ ساری چیزیں, ساری صورتحال ہمیں بیان کر کے سنا دیتا ہے کہ یہ بات ہمارے لیے ضروری ہے. جو غیر ضروری چیز ہے اس کی طرف قرآن ہمیں توجہ نہیں دلاتا. تو اب ناموں کی یہاں کوئی ایسی گنجائش یا ضرورت نہیں باقی تھی, کیونکہ دو بیٹوں کی بات ہے, بس دو بیٹوں کی بات ہے. اور باقی آج جتنے بھی بیٹے ہیں جو کر رہے ہیں اپنے کارناموں پر غور کر لیں, تو دو بیٹوں کا واقعہ ہے. ٹھیک ہے, یہاں نام کی ضرورت نہیں تھی تو نام بیان نہیں ہوا, حدیث میں بھی نام نہیں بیان ہوا. لوگ حابیل قابیل بیان کرتے ہیں اسرائیلی روایات وغیرہ سے. ٹھیک ہے, اچھا, تو دونوں نے قربانی پیش کی تھی, پھر ان میں سے ایک کی قربانی تو قبول کر لی گئی, ان دونوں میں سے احد ہی ماں ایک کی تو قبول ہو گئی. ٹھیک ہے, لیکن جو دوسرے تھے من الآخر, ان کی قبول نہیں ہوئی, ان کی قبول نہیں کی گئی. ٹھیک ہے, دوسرا بولا, دوسرے نے بھی کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا. اب آپ دیکھیے, انسانیت جب جو ہے انسانیت کو چھوڑ دے اور پھر وہ حسد کی آگ میں جلنے لگے, تو جو درندوں کی صفات ہیں ان کو پیچھے چھوڑ دیتا ہے. ٹھیک ہے, جو خون خوار درندے ہیں نا, پھر وہ پیچھے ہو جاتے ہیں انسان کے اندر جو حسد کی آگ بھڑکتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو بچائے, اللہ یہ کہ جس پر اللہ تعالی نے اپنا خاص فضل کیا اور وہ اللہ سے ڈرتا ہے. تو اس نے جواباً کیا کہا, تمہاری قبول ہو گئی نا, میری قبول نہیں ہوئی, تو میں کیا کروں گا, تم کو قتل کر دوں گا, یعنی ضرور قتل کر دوں گا. لا مانگیا. پہلے نے جواب دیا, اللہ صرف پرہیزگاروں سے قبول فرماتا ہے قربانی, جو کچھ بھی پیش کیا تھا, صرف انما یتقبل اللہ من المتقین, متقیوں سے قبول کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا, یہاں میں نے پانچ آیات کیوں پڑھی یہ بھی بتا دوں کہ یہ ایک ہی مضمون کی پانچ آیات ہیں, اس لیے بہتر یہی ہے کہ ایک مضمون ایک ہی وقت میں پڑھ لیا جائے تو اچھا ہوتا ہے. خیر, تو دوسرے نے بتایا, جس کی قربانی قبول ہوئی تھی اس نے بتایا دوسرے کو
कि देखो अल्लाह ताला जो कबूल फरमाता है तो उसकी सिफत अल्लाह की शान ये है कि वो मुत्तकियों से कबूल फरमाता है, और अल्लाह को ज़ाहिर है किसी को बताने की ज़रूरत नहीं कि मुत्तकी कौन है, अल्लाह को मालूम है। अगर तूने अपने हाथ को बढ़ाया फैलाया, ठीक है, ला इन अगर, ठीक है, आपने अपना हाथ मेरी तरफ यानी आगे किया, ठीक है, मारने की नीयत से, बुराई की नीयत से, इलैया यदा का, ठीक है, अपने मेरी तरफ बढ़ाया कि मुझे कत्ल करो, यानी कत्ल के इरादे से, इस इरादे से कि मुझे कत्ल कर दो, ठीक है, तो भी मैं अपना हाथ तुम्हारी तरफ नहीं बढ़ाऊंगा, ठीक है। अगर जो तुम मेरे कत्ल का इरादा करते हो या इरादा रखते हो, लेकिन मैं फिर भी तुम्हारे कत्ल का इरादा नहीं रखता, तुम बुराई का इरादा रखते हो लेकिन मैं फिर भी माँ आना बेबा से थी यदि या ये लेकिन, ठीक है, नहीं बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूँ, ठीक है, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है, मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं है कि मैं आपको मारूं, ठीक है, बेशक मैं ऐसा क्यों नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे अल्लाह को जवाब देना है, मैं अल्लाह से डरता हूं, अगर तुम बुरी नीयत रखते भी हो फिर भी मैं नहीं रखता, क्यों, इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन, जो आलमीन का रब है मैं उससे डरता हूं, बेशक मैं अल्लाह से डरता हूं, ठीक है, जो सब जहानों का रब है, तमाम आलमीन का रब है, मैं तो चाहता हूं कि तुम मेरा और अपना गुनाह अपने सर ले लो और दोज़खियों में शामिल हो जाओ। यानी जब तुम जाहिर है इस कदर, अब लाजमी बात है कि अगर आपको पता हो कि आपको कोई कत्ल करना चाहता है तो अब आप क्या कहेंगे, इतनी बात तो आप कम से कम कहेंगे ही ना, कि अगर तुम बिला वजह मुझे सता रहे हो, बिला वजह तुम मुझे अजियत दे रहे हो और मुझे बिला वजह मुझे कत्ल करना चाह रहे हो तो बस तुम्हारे लिए दोज़खी बस है, जाओ, ठीक है, जाहिर मैं भी इंसान हूँ, कुछ ना कुछ तो गुनाह और ख़ता मुझसे भी हुए ही है ना ज़िंदगी में, तो चूँकि बग़ैर किसी वजह के मुझे कत्ल किया जा रहा है, इतना बड़ा मुजरिम नहीं हूँ कि मुझे कत्ल किया जाए, तो जब बग़ैर किसी वजह के मुझे कत्ल किया जा रहा है तो मेरा गुनाह भी ज़ाहिर तुम्हारे ज़िम्मे है, तो ठीक है, तुम मेरा भी गुनाह उठाओ और अपना भी गुनाह और जाओ दोज़ख में जाओ, जलो जाके। और ज़ालिमों का यही बदला है, ठीक है, ज़ालिमों का बदला भी यही है कि उनको दोज़खी मिले, ठीक है, उनके लिए दोज़खी बस है क्योंकि उनको कोई समझा नहीं सकता, उनको दोज़खी समझाएगी जब वो दोज़ख में भुनेंगे तो। फिर उसके नफ्स ने उसे भाई को कत्ल करने पर उकसाया, ठीक है, उसको उकसाया किसने, उसके नफ्स ने, उसकी अपनी जान ने, कि अपने भाई को, अखी ही, अपने ही भाई को कत्ल करें। सो चुनानचे, फा का तर्जुमा यहाँ चुनानचे है, सो उसने क्या किया, कत्ल कर दिया, ठीक है, फ़क़तलहू, उसने उसको कत्ल कर डाला, ठीक है, फ़ासबहा मिनल ख़ासिरीन, और वो खसारा पाने वालों में से हो गया, ठीक है, इस हाल में यानी उसने दिन गुजारे सुबह की कि वो खासिर हो गया। फिर अल्लाह ने वहाँ एक कौवा भेजा, वो अपने यानी पंजों से ज़मीन कुरेदने लगा, ज़ाहिर पंजों से कुरेदेगा इसलिए पंजे यहाँ पर ब्रैकेट लिख दिया, ताकि उसे दिखाए कि वो अपने भाई की लाश कैसे दफन करे। अभी इससे पहले दुनिया में किसी का इंतकाल नहीं हुआ था, इससे पहले किसी को कफन की ज़रूरत पेश नहीं आई थी, इसलिए जो है, तो जब इंसान जुल्म करता है और ज़ालिम हो जाता है, और जब इंसान सरकशी करता है, बगावत करता है, तो उसकी अकल भी बहुत कम हो जाती है, सोचने समझने की सलाहियतें कम हो जाती हैं, तो एक कौवे से भी गया गुजरा हो गया वो, ठीक है। वो कहने लगा, अफसोस, मैं इस कौवे जैसा होने से भी आजिज रहा। गुराब कहते हैं कौवे को, ठीक है, गुराबन, गुराबी, ठीक है, आजिज रहा कि अपने भाई की लाश दफना देता। यानी कौवा, एक कौवे ने दूसरे कौवे को ज़मीन को रेत कर दफना दिया, मैं इस तरह भी मुझे अकल नहीं आई। चुनांचे वो पछताने वालों में से हो गया, यानी अपनी कम अकली पर उसको खुद ही यानी नदामत हुई, नादिम हुआ। थोड़ी सी आपको दुश्वारी होगी, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि किस्सा पूरा सुन लीजिए, ठीक है, आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का पूरा किस्सा आप ज़रूर सुन लीजिए, और मैं आपसे गुजारिश करूंगी अल्लाह के लिए कि आप ज़िंदगी में कोशिश करें कि एक मरतबा पूरा कुरान मजीद तर्जुमे से पढ़ लीजिए, और अगर पढ़ने की सलाहियत नहीं है तो सुन लीजिए। और ये मैं आपके लिए ही कोशिश कर रही हूँ कि मैं भी और आप भी इससे इस्तेफादा करें कि आप लेटे लेटे भी सुन लीजिए, बैठे बैठे भी सुन लीजिए, खाना पकाते हुए किचन में आप अपने ये मोबाइल से आप सुन लीजिए, किसी भी तरह से आप कुरान मजीद का तर्जुमा तफसीर पूरी ज़िंदगी में कोशिश करें कि सुन लें, ठीक है। तो ये पूरा किस्सा भी, किस्सा हाबील और काबील पूरा सुन लीजिए कोशिश करके। अल्लाह ताला ने सरकशी, हसद और जुल्म के खौफनाक अंजाम को बयान करने के लिए यहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो हकीकी बेटों काबील और हाबील का किस्सा बयान फरमाया है।
कि उनमें से एक ने दूसरे पर किस तरह ज्यादती की हत्ता के उसे कत्ल कर दिया, और ये महज सरकशी और उस नेमत पर हसद की वजह से था जिससे अल्लाह ताला ने उनको नवाजा था। किसको? हाबिल को। कि उसकी उस कुर्बानी को अल्लाह ताला ने शर्फ़ कबूलियत अता फरमाया जो उन्होंने अखलास के साथ अपने रब की बारगाह में पेश की थी, और इस तरह मक्तूल गुनाहों की मुआफ़ी और जन्नत में दाखिले की वजह से कामयाब हो गए, ठीक है, और कातिल दुनिया और आखरत में नाकाम और नामुराद हो गए। यहाँ पर मैं आपको हाल ही का एक शेर सुनाती हूँ। जिस दीन ने थे आके दिल गैरों के मिलाए, जिस दीन ने थे आके दिल गैरों के मिलाए, उस दीन में अब भाई से खुद भाई जुदा है। ये दीन और अल्लाह का क़ुर्ब और अल्लाह का खौफ और अल्लाह का तक्वा, ये ऐसी नेमतें हैं कि इंसान गैरों के लिए भी वो काम सर अंजाम दे देता है जो भाई अपने भाई के लिए देता है। लेकिन जब इंसान दीन से दूर हो जाए तो एक भाई ही अपने भाई का दुश्मन हो जाता है, जैसे वो सलूक करता है अपने भाई के साथ जैसे दुश्मन, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने इस वाक़े को बयान करते हुए फरमाया, वतलु अलैहिम नबा अबनै आदम में आदमा बिलहक़। हमने कहाँ से शुरू किया? वतलु अलैहिम नबा अबनै आदमा बिलहक़, यानी आप इनको सुना दीजिए आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबिल और काबिल का वाक़या ठीक ठीक पढ़कर सुना दीजिए, यानी इन यहूदी हासिदों सरकशों और जो भी अल्लाह ताला ने किसी को बंदर बना दिया तो बंदरों और खंजीरों के जो यानी चाहने वाले हैं, जो उनके पैरोकार हैं, उनके पीछे चलने वाले हैं, तो उनके भाइयों और उन जैसे दीगर तमाम लोगों को आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा सुना दीजिए, क्योंकि ये वाकया बिल्कुल सच्चा है, ठीक है, ये वाकया बिल्कुल सच्चा और ये किस्सा इस कदर वाजे है कि इसमें कोई शक और कोई किस्ब यानी झूठ, कोई वहम और कोई तब्दीली और कोई कमी और बेशी नहीं है। इन्ना हाजा लहू अल कससुल हक, बेशक यही बयान सच्चा है। अब आप वो किस्सा सुनिए जो हमारे यहाँ मशहूर है कि किस वजह से या जिस वजह से आदम अलैहिस्सलाम के एक बेटे काबिल ने हाबिल को कत्ल किया था। ये किस्सा किस हवाले से मैं आपको सुनाते हैं? क्या हदीस शरीफ के हवाले से? नहीं, बल्कि जो मुफस्सरीन ने लिखा है, पहले उस हवाले से आप इसको सुनिए, उसके बाद हम आपको बुखारी शरीफ के हदीस शरीफ भी दिखाएंगे। आप इसको सुनिए, तफसीर कुर्तबी, तफसीर राजी और तफसीर बगवी वगैरह के हवाले से। तो किस्सा मशहूर ये है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ यानी बीबी हव्वा के बतन से सुबह के वक्त दो बच्चे होते थे और शाम के वक्त, इस तरह से था कि एक वक्त में एक बेटा और एक बेटी पैदा होते थे, ठीक है, और शाम के वक्त में भी ऐसा ही था कि एक बेटा एक बेटी पैदा होते थे, इस तरह से यानी था कि नस्ल आदम अलैहिस्सलाम बढ़ी। बहरहाल कि जब एक साथ जो पैदा होते थे वो दोनों बहन भाई होते थे, और जो जो दूसरी वक्त में जिनकी पैदाइश होती थी या दूसरे दिन में जिनकी पैदाइश होती थी वो कज़न कहलाते थे, ठीक है। लाजमी बात है कि उस वक्त ये चीज़ हलाल थी, वरना अब तो जाहिर है कि एक साल के बाद ही अगर किसी के यहाँ दो साल बाद ही दूसरा बच्चा पैदा होता है तो वो उससे निकाह जायज़ नहीं है, ठीक है। तो बहरहाल तो इस तरीके से जो हाबील के साथ जो यानी लड़की पैदा हुई थी और एक काबिल के साथ लड़की पैदा हुई थी, तो उसूल के मुताबिक काबिल के साथ जो बच्ची पैदा हुई उसका निकाह हाबिल से होना था और हाबिल के साथ जो पैदा हुई उसका निकाह काबिल से होना था। तो जो जिसका निकाह हाबिल से होना था वो काबिल की बहन थी और वो खूबसूरत थी, और जिसका निकाह काबिल से होना था वो हाबिल की बहन थी और वो कम शक्लो सूरत की थी। लेकिन काबिल की चाहत ये थी कि हाबिल के बहन के बजाय अपनी ही बहन से निकाह कर ले जो खूबसूरत थी। आदम अलैहिस्सलाम ने उनको समझाया लेकिन वो नहीं माने, नहीं समझे। बिलाखिर आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों बेटों को बारगाह इलाही में कुर्बानियाँ पेश करने का हुक्म दिया और फरमाया कि जिसकी कुर्बानी कबूल हो जाएगी काबिल की बहन का निकाह उससे कर दिया जाएगा। हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई, यानी आसमान से आग आई और उसे खा गई। कुर्बानी कबूल होने की यही दलील होती थी कि आसमान से आग आकर उसे खा ले।
और ये भी बयान किया जाता है कि हाबील खेती बाड़ी करते थे यानी ज़राअत का काम करते थे, और काबील जो है वो मवेशी यानी भेड़ बकरियाँ पालते थे। तो उन्होंने अपनी कुर्बानी में एक खूबसूरत और ज़बरदस्त और बहुत सेहतमंद बकरा पेश किया, और इन्होंने अपने मामूली सी रद्दी से जो है जो अपना यानी गल्ला वगैरह था वो पेश किया था। अल्लाह ताला ने हाबील की कुर्बानी को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और काबील का नजराना नामंजूर फरमाया। काबील हसद के मारे तड़प उठा और उसमें अपनी यानी तजलील और तहकीर महसूस की। उसने समझा कि मेरी जिल्लत हो गई, मैं तो हकीर हो गया, उस क्योंकि उसकी कुर्बानी नामंजूर हो गई, लोगों के सामने क्या हुआ, जाहिर है उसको जिल्लत महसूस हुई। और मेरी यानी उसने कहा कि यानी इतनी बड़ी यानी मेरी जिल्लत हुई कि मेरी कुर्बान ही नामंजूर हो गई। चुनांचे उसने कहा कि हाबील मैं इस जिल्लत को बर्दाश्त नहीं कर सकता, अब मेरे पास तुम्हारी जान लेने के सिवा और कोई चारा नहीं है, ठीक है, अब तेरी जान लिए बगैर मुझे सुकून नहीं मिलेगा। काला फरमाया इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन। अब यहाँ देखिए क्या खूबसूरत अंदाज है। हाबील ने काबील की धमकी का जवाब दिया कि भाई इसमें मेरी क्या खता है, अल्लाह के यहाँ तो उसी का नजराना कबूल किया जाता है जो मुत्तकी हो, ठीक है। हाबील ने उसे बता दिया कि अगर तुम अपनी साबका ज़िंदगी में अपने रब के नाफरमान और सरकश बने रहे हो जिसके बायस तुम्हें ये दिन देखना पड़ा, तो अब जो है अपने पिछले तमाम गुनाहों पर अल्लाह से माफ़ी मांगो, निदामत के आंसू बहाओ और सच्चे दिल से तौबा कर लो, और आइंदा क्या करो, तकवा के रास्ते पर चल पड़ो, जैसे कि अल्लाह के नेक बंदे समझाते हैं, ठीक है, यही अंदाज होगा। कहा ना उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला उसे ही कबूल करता है, तो अगर तुम्हारा नहीं कबूल किया, अगर तुम मुत्तकी नहीं हो तो ज़ाहिर मुत्तकी बनने की कोशिश करो, ठीक है। तो यहाँ समझाने पर क्या होता है, समझाने पर यही होता है ना कि आग में डाल दो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए नबरूद ने क्या कहा था, जब कोई जवाब नहीं बन पड़ा था, आग में डाल दो उनको, ठीक है, क्या किया जाता है, घर के रास्ते से हटा दो, मार दो इसको, कोई अगर सही बात करे सच्ची बात करे तो हमारे यहाँ जवाब क्या आता है। ये तो आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा है जो अल्लाह ने बयान किया है, और कुरान मजीद में मुख्तलिफ जगह पर मुख्तलिफ लोगों के किस्से हैं, लेकिन हमारी ज़िंदगी में हर वक्त ये किस्से नज़र आ रहे हैं। पता नहीं कितने बेटे ये काम कर रहे हैं, आज एक दो बेटे ऐसा काम कर रहे हैं, नहीं बेशुमार ऐसे हैं जो आपने ये इस यानी कहना चाहिए कि समाज को बेटे दिए हैं, बेशुमार लोग यही काम कर रहे हैं कि बस अगर उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है कत्ल कर दो, मार दो, हटा दो, लूट लो, छीन लो, गन पॉइंट पे जो चाहो कर लो, ठीक है, इनकी लड़कियों को उठवा लो, इनकी औरतों को उठवा लो। तो बेशुमार लोग इस तरह का काम कर रहे हैं, ठीक है। ये इंसान की देरीना आदत है कि वो एक गलती पर दूसरी गलती, शदीद गलती से पर्दा यानी डालना चाहता है, एक गलती करने के बाद दूसरी भी करेगा, तीसरी भी करेगा, गलतियों पे गलतियां करेगा, गुनाहों को अपने छुपाने के लिए बहुत सारी कोशिशें करेगा, संगीन गुनाह करने पर आमादा हो जाएगा, लेकिन क्या करेगा, नादिम नहीं होगा, पलटेगा नहीं, तौबा नहीं करेगा। ये कि भाई मान लो तुम्हारा कसूर है, कसूर नहीं मानेगा, अपनी खता नहीं मानेगा, ये खता मान ले। तो काबील के लिए उनके लिए ज़्यादा आसान क्या पड़ा, उनके लिए सलामती का रास्ता क्या हुआ कि बस जिस भाई ने रहनुमाई की है उसको कबूल नहीं करो बल्कि इसको कत्ल कर दो, इसको रास्ते से हटा दो। लेकिन अल्लाह के नेक बंदे जब वो देखते हैं कि अब हमारे पास कोई चारा जोई नहीं है, कोई चीज़ काम आने वाली नहीं है, कोई साथी नज़र नहीं आ रहा जो मुझे सपोर्ट करे, तो हाबील कभी देखे कि वही सूरत हाल नज़र आ रही है जो कुरान बयान करना है, उस रोशनी में देखिए, अभी बाकी बातें बाद में। हाबील ने जब देखा कि काबील मेरे कत्ल का अज़म कर चुका है और किसी तरह बाज नहीं आता, तो उसने कहा काबील अगर तुम मुझे कत्ल करने के लिए दस्त दराजी करोगे, अपने हाथों को आगे बढ़ाओगे, तो भी मैं तुम्हें कत्ल करने का इरादा नहीं रखता हूँ, मैं तुम्हें नहीं कत्ल करूँगा। इससे ये ना समझा जाए कि काबील जब कत्ल करने आया हाबील मजलूम और बेबस भेड़ की तरह सर झुकाए खड़े हो गए, नहीं, उन्होंने अपनी हिफाजत के लिए जो कुछ यानी करना था कर लिया, लेकिन जब देखा कि अब मेरा बस नहीं चलेगा, अब मेरा भाई दुश्मनी की आग में इतना यानी आगे निकल गया है कि अब ये मुझे कत्ल किए बगैर नहीं रह सकता, तो फिर उन्होंने ये बात कह दी कि मैं तुम्हारे कत्ल का कोई इरादा नहीं रखता हूँ। उन्होंने कहा कि जो गुनाह तुमने पहले किए उनका बार तो तुम्हारे सर पर ही है, अब जो तुम मेरा खून नाहक बहा रहे हो,
और वाकई सचमुच तुम मुझे कत्ल करने जा रहे हो तो जो मेरा गुनाह है वो भी तुम्हारे सर पर लादा जाएगा, क्योंकि मेरा खून जो है वो नाहक है ना। हदीस शरीफ में है कि जालिम जिसने जुल्म किया है मजलूम के गुनाहों को अपने सर पर ला देगा, ठीक है, या तो पहले उसको अपनी नेकियां देगा और नेकियां अगर उसकी कम पड़ जाएंगी तो फिर वो मजलूम के गुनाह अपने सर पर लेगा। ये हदीस शरीफ का मफहूम है। अब यहाँ से अगर फा को हटा दीजिए तो क्या बनेगा, क्या बचेगा, तव्वा तव्वा, ठीक है। तव्वा का माना क्या है, आसान बना देना, यानी उसकी अपनी जो ख्वाहिश थी, उसका जो अपना नफ्स था, उसकी चाहत, उसने भाई के कत्ल को आसान बना दिया, उसको उकसाया और आसान बना दिया। अब यहाँ थोड़ी देर आप गौर कीजिए कि सगे भाई का कत्ल कर देना कोई आसान बात है? नहीं, बिल्कुल भी आसान नहीं है। जब काबिल को इसका पहले ख्याल आया होगा तो भाई की मोहब्बत कुछ ना कुछ तो जाहिर है अंदर रही होगी, उसकी नेकी कितना नेक है, मुत्तकी है, जिसका बयान अल्लाह ताला ने खुद बयान फरमाया कि अल्लाह ताला मुत्तकियों को कबूल फरमाता है। नेक भी है, मुत्तकी भी है, हमदर्द भी है, खैरख्वाह भी है, सपोर्टर भी है मेरा, ठीक है। उसके अलावा वालिद नाराज़ होंगे, मेरे बाबा नाराज़ होंगे, बाबा की नाराज़गी, फिर उसके अलावा अल्लाह का गज़ब, ये सब चीज़ें रास्ते में उसके लिए पहाड़ बनकर हाइल हुई होंगी, खड़ी हुई होंगी। और नहीं मालूम कत्ल करने की ख्वाहिश में और इन अवामिल में कितनी देर कश्मकश जारी रही होगी, कितनी देर आपस में ये यानी नेकी और बदी गुत्थम गुत्था रहे होंगे, लेकिन फिर भी आखिरकार हसद का जज्बा गालिब आ गया और उसने अपने भाई के कत्ल को ऐन मसलहत समझा कि यार मसलहत का तकाजा यही है, मसलहत बनाकर पेश किया और काबिल उसको खुशी से करने पर आमादा हो गया, ठीक है। पहले जिसके तसव्वुर से उसके रोंगटे खड़े हो गए होंगे तो उसने वो काम आसानी से कर लिया। ये कैसे कर लिया, क्योंकि दिल जब स्याह हो जाता है तो नेकी और बदी का फर्क खत्म हो जाता है। सोचिए थोड़ी देर, हर मुजरिम जुर्म करने से पहले ऐसी कश्मकश से दो चार होता है। पहले दफा जब आप बुराई करते हैं थोड़ा डरते हैं, दोबारा आप जब करते हैं थोड़ा सा और बेझिझक हो जाते हैं, निडर हो जाते हैं, फिर आप बेबाक हो जाते हैं, फिर आप करते ही चले जाते हैं। आपने कितने ऐसे वाकयात पढ़े होंगे कि बाप ने बेटे को, बेटे ने बाप को, माँ को, बहन को, भाई को, ऐसी वारदात, ऐसी खबरें आती रहती हैं। और आम लोगों का तो कहना ही क्या है, छोटी छोटी बच्चियों के साथ जो जुल्म होता है, छोटे छोटे बच्चों के साथ जो जुल्म होता है, बड़े बड़े आप यकीन करें कि जो जुब्बे कुब्बे हैं वो भी ज़मीन पर धड़ाम से गिर जाते हैं। जब बुराई का गलबा जो है ज़्यादा हो जाता है और उसको बुराई को गलबा हासिल हो जाता है तो फिर हजरत इंसान फिर कहीं का भी हो, कहीं का भी हो, तो वो ज़मीन पर चारों शाने चित ज़मीबोस हो जाता है। और फिर इस मौके से शैतान बहुत फ़ायदा उठाता है और कहकहा लगा कर हंसता है। मुझे और आपको गौर करना है कि क्या मेरी खसलत ऐसी तो नहीं है, कभी मैं अपने बहन का बुरा तो नहीं चाहती, कभी मैं अपने भाई का बुरा तो नहीं चाहती, कभी मैं अपने भाभी का बुरा तो नहीं चाहती, कभी मैं अपने यानी ससुराल वालों का बुरा तो नहीं चाहती। मैं अपने लिए सोचूँ, अपने पड़ोसियों का, अपने मुलाजमीन का, अपने साथ रहने वालों का, अपने इर्द गिर्द के लोगों का, अपने बस्ती के लोगों का, कहीं मैं बुरा तो नहीं चाहती, कहीं मैं भी काबिल की तरह तो नहीं हूँ कि बस मुझे कत्ल का मौका नहीं मिल रहा है। आप काबिल ना बनिए, हाबिल बनिए। अच्छा, यहाँ पर जो बात है कि मैं अपना हाथ तेरी तरफ नहीं बढ़ाऊँगा, वो किस लिए है, ये ना समझें कि हाथ बांध कर खड़े हो गए जनाब, आइए भाई साहब, ठीक है, आइए हुजूर, हमें कत्ल कर दीजिए। ऐसा नहीं था, मैं खड़ा हुआ हूँ मजलूम बनकर, नहीं, अपने बचाव के लिए हाथ उठाना वो और बात है। अपने बचाव के लिए जब इंसान अपने दिफा के लिए, डिफेंस के लिए हाथ बढ़ाता है तो वो हाथ बढ़ाना नहीं कहलाता, वो तो अपना डिफेंस कर रहा है। अगर ऐसे में आपका कत्ल भी हो जाए तो फिर आप तो फिर भी मजलूम ही हैं, क्योंकि आपने तो जाहिर कोई जुर्म नहीं किया ना, आपने तो अपना बचाव किया है। और अगर दोनों ने एक दूसरे के कत्ल का इरादा किया तो दोनों बराबर है जुर्म में, कि जिसको पहले मौका मिला उसने पहले कत्ल कर दिया, तो ऐसे तो कातिल मक्तूल दोनों ही जहन्नमी हैं, हदीस शरीफ में है, बल्कि बुखारी शरीफ में है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलुल्लाह, कातिल तो जहन्नमी है, समझ में आता है कि उसने कत्ल किया, मक्तूल क्यों जहन्नमी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मक्तूल भी ऐसे ही इरादा रखता था, बस उसको मौका नहीं मिला, ठीक है,
मकतूल को अगर पहले मौका मिल जाता तो मकतूल जो है उसको कत्ल कर देता, कत्ल करने का इरादा ख्वाहिश तो वो भी रखता था। तो यहाँ आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हाबील जो है वो इरादा नहीं रखते थे। अच्छा, एक बात हम आपको और बताते हुए चलते हैं कि जो ये दोनों बहनों का और शादी के लिए ये कत्ल का जो कुछ बयान और किस्सा सुनाया जाता है, जो किस्सा मशहूर है, तो ये सही हदीस शरीफ में ऐसा कोई तस्करा नहीं है मौजूद। ठीक है, बस सही हदीस से ये मिलता है आपको कि ये नज़र, ये कुर्बानी पेश की गई थी। ठीक है, ये कुरान में जो बयान है। ठीक है, मैंने आपको सिर्फ इसलिए सुनाया कि ये मशहूर है। ठीक है, आप लोग भी यही जानते होंगे कि हाबील ने जो अपनी यानी कुर्बानी पेश की और काबील की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, हाबील की कबूल हुई, तो वो किस लिए थी ये मज़कूर नहीं है। ठीक है, कुरान ने जितना बयान किया बस आप उतने ही पर ईमान रखिए, जितना हदीस में बयान हुआ उतने पर ईमान रखिए और बाकी खामोशी अख्तियार कीजिए। इस कर्रबा कुर्बानन, ये कुर्बानन से मुराद कोई जानवर ही मकसूद नहीं है कि सिर्फ जानवर की कुर्बानी नहीं होती, याद रखिएगा। ठीक है, जो ज़बह किया जाए, बल्कि एक महज अल्लाह के लिए भी तो आप नज़र मानते हैं ना, तो ये वो नज़र भी हो सकती है। ठीक है, कभी किसी जिन्स की शक्ल में हो या किसी जानवर की कुर्बानी की सूरत में। बताया ये जा रहा है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों ने इन्हें कुर्बानी पेश की थी अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में। तो नजराना अबूदियत भी पेश किया जा सकता है, अपनी इबादत भी पेश की जा सकती है। यहाँ पर यह किस्सा बयान करने का एक ख़ास मकसद आपको जो समझ में आना चाहिए वो ये है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वाज़े दलीलें और रोशन मोजज़ात देख कर भी बहुत से लोग उन्होंने क्या किया, आपकी मुखालफत की और हिदायत को कबूल करने से इनकार कर दिया, जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत रंज होता था। तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा सुनाकर अपने हबीब अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी और बयान फरमाया कि जैसे काबिल ने महज हसद की बिना पर अपने बेगुनाह पाक बाज मुत्तकी नेकोकार भाई को कत्ल कर दिया था, तो ये लोग भी जो आपके इर्द गिर्द हैं इसी हसद के शिकार हैं। ठीक है, उन्हें ये रंज है कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से किसी को क्यों नबी बनाकर भेजा गया। सिर्फ इसलिए ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और आपके लाए हुए दीन की मुखालफत पर कमर बस्ता हैं। काबिल अपने भाई हाबील से क्यों हसद करता था, इसकी कोई ख़ास वजह जो यकीनी हो वो कुरान और हदीस में बयान नहीं हुई है। अगर इसके लिए आप गौर करना चाहें तो खुद आप अपने अंदर झांकें कि आप किसी से हसद क्यों करते हैं। आप खुद गौर करें कि आप अगर किसी से, अपने भाई से, अपने बहन से, अपने पड़ोसी से या वट एवर जिससे भी आप हसद कर रहे हैं, आप क्यों कर रहे हैं, तो हसद की कोई वजह नहीं होती। बिला वजह भी हसद किया जाता है, बिला वजह भी दुश्मनियाँ पाली जाती हैं, ऐसे आपको बेशुमार वाकयात मिलेंगे आज की दुनिया में अपने सामने। तो बस यही समझ लीजिए, वरना आप जो भी वाकया बयान करेंगे उसमें कुछ ना कुछ खलिश आपको महसूस होगी, क्योंकि कुरान हदीस ने बयान नहीं किया। बस इतना समझ लीजिए कि हमारी इबरत पजीरी के लिए इतनी ही बात काफ़ी है जो कुरान हकीम ने बयान किया है। बिलहक के लफ्ज़ ने यह वाजे कर दिया कि ये किस्सा महज तफरीह तबाह और दिल बहलाने के लिए नहीं है। ये जो नानी अम्मा या दादी अम्मा अपने बच्चों को कहानियाँ सुनाती हैं, ये वो कहानी नहीं है। ठीक है, जो हमें और आपको सुनाया जा रहा है दिल बहलाने के लिए कहानी नहीं है, बच्चों को लोरी देने के लिए, सुलाने के लिए कहानी नहीं है, बल्कि सचमुच बेकमो कास्त बिल्कुल सच्चा वाकया आपको सुनाया जा रहा है ताकि हक वाजे हो और नसीहत हासिल हो। अब ये देखिए हदीस शरीफ आपको दिखाते हैं, बुखारी शरीफ है, किताब व अहादीस अल अंबिया। ठीक है, हदीस नंबर है 3335। ये ताबई बुजुर्ग हैं हजरत मसरूक, इन्होंने बयान किया कि इनसे अब्दुल्ला बिन मसऊद सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई इंसान जुल्म से कत्ल किया जाता है तो आदम अलैहिस्सलाम के सबसे पहले बेटे काबिल, काबिल देखें यहाँ पर ब्रैकेट में है, हदीस के अल्फाज नहीं हैं, पहले बेटे, चूँकि ये मशहूर काबिल है तो इसलिए लोग लिख देते हैं काबिल। ठीक है, अवाम में यही मशहूर है इसलिए ये लिख दिया जाता है, पहले बेटे काबिल के नाम आमाल में भी उस कत्ल का गुनाह लिखा जाता है, क्योंकि उसने बुनियाद डाली थी ना, इब्तिदा उसी ने की कत्ल की, इससे पहले कत्ल नहीं हुआ था कोई, क्योंकि कत्ल नाहक की बिना, बिना कहते हैं बुनियाद को,
बिना सबसे पहले उसी ने कायम की थी, यानी उसी ने डाली थी। तो अब आपको मिल गई ये हदीस शरीफ, ठीक है। इतनी बात जो ज़रूरी थी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दी कि यानी उन्होंने जो कत्ल किया था काबिल ने, वो जुल्म की बुनियाद पर कत्ल किया था, उनका हाबिल का कोई जुर्म नहीं था बल्कि जुल्मन वो कत्ल किए गए थे। तो अब ये जो बात कही जाती है कि बहन की निकाह की वजह से, इसकी वजह से, उसकी वजह से, वो सब लोगों की अपनी बनाई हुई बस बातें हैं, कहानियां हैं या इसराइली रवायात हैं बस। फअसबहा मिनल खासरीन, यानी क्या हुआ, उसकी दुनिया भी बर्बाद हो गई कि जाहिर है जुल्म करने वाला कभी चैन नहीं पाता, ठीक है, दुनिया भी बर्बाद हो गई और आखिरत में सख्त अजाब का मुस्तहिक ठहरा। और जितने लोग अब कत्ल करेंगे उसी के खाते में गुनाह जाएगा, कातिल के अपने खाते में भी तो आएगा लेकिन उसके खाते में भी गुनाह लिखा जाएगा, उसके गुनाहों का मीटर जारी है ता कयामत। जब उसने भाई को अपने कत्ल कर दिया तब उसको ये परेशानी लाहक हुई कि अब भाई को क्या करे, कहाँ ले जाए, ठीक है, उसको कोई बात समझ नहीं आई, उसकी अकल में कोई बात नहीं आई। फिर एक कौवा आया और एक कौवे ने ज़मीन खोद कर उसको दिखा दिया कि ज़मीन भी खोदी जा सकती है। जब उसने ये देखा तो फिर उसको बड़ी नदामत हुई, बड़ी शर्मिंदगी हुई कि उसके पास कौवे जैसी भी अकल नहीं है, उसको अपने गुनाह पर नदामत नहीं हुई, याद रखिएगा, ठीक है। तो उसने देखा कि ज़मीन खोद कर, यानी इसके अंदर गुंजाइश है, इसमें अपने भाई को छुपा दो, ठीक है, इसमें उसकी लाश को डाल दो और बंद कर दो। तो ये बात उसको समझ आ गई जो कुरान मजीद के अल्फाज से आपको समझ आ रही है, ठीक है। यहाँ देखिए अल्फाज, उसने क्या कहा, काला या वैलता, अफसोस, हसरत, कि अपने आप को उसने इतना आजिज पाया, ठीक है, इतना आजिज था कि कौवे जैसी अकल भी उसके पास नहीं थी। कौवे को जमीन खोदने का फन आता था और इसको नहीं आता था, ठीक है। फासबहा मिनन नादमीन, अगर आप यहाँ अल्फाज देखें तो आपको अंदाजा होगा, यानी भाई के मरने पर उसको शर्मिंदगी नहीं थी, अगर उसको भाई के मारने पर, कत्ल पर शर्मिंदगी होती, पशेमान होता, तो वो तौबा करता, फिर उसका गुनाह माफ़ हो जाता। और दुनिया में जो कत्ल होते हैं उसका गुनाह उसके खाते में जाता है तो वो सिलसिला बंद हो जाता, लेकिन उसने इस पर तौबा नहीं की। अगर उसने इस पर तौबा की होती तो हदीस शरीफ में जो बयान हुआ कि हर कत्ल नाहक या जुल्म की वजह से जो कत्ल होते हैं उसके गुनाह में से काबिल को भी हिस्सा मिलता है, ये बात फिर बयान ना होती। अल्लाह ताला ने कौवे के ज़रिए से दफन का तरीक़ा सिखाया। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सरकशी और कतअ रहमी से बढ़कर और कोई गुनाह ऐसा नहीं है जिसकी अल्लाह ताला आखरत में सज़ा के साथ साथ दुनिया में भी जल्द सज़ा देते हैं। मा मिन ज़म्बिन अजदरु अन युअज्जिलल्लाहु ताला लिसाहिबिही अल-उकूबता फिद दुनिया मा मा यद्दखिरु लिसाहिबिही फिल आखिरा मिनल बग़्ये व क़तीअति रहीम। तो हमें चाहिए कि हम क़तअ रहमी, सरकशी, ज़ुल्म से अपने आप को बचाएँ। ये इंसान को मालूम करना कोई मुश्किल बात नहीं है कि ज़ुल्म क्या है, सरकशी क्या है, क़तअ रहमी क्या है। एक इंसान की अल्लाह ने इज्जत रखी है, हुर्मत रखी है, और फिर अल्लाह ने रिश्ते बनाए हैं, रिश्ते जो अल्लाह ने बनाए हैं उनका अल्लाह ने एहतराम रखा है। तो ये अपने रिश्तों का आप एहतराम करना सीखिए कि आपके जो रिश्ते हैं जितने ज़्यादा करीबी हैं उतने ही ज़्यादा लायक अदब भी हैं, लायक एहतराम भी हैं, और इस लिहाज से भी कि उनके साथ आप अच्छे तरीके से पेश आएँ, अदब आदाब के साथ, खातिर मदारात के साथ उनके साथ आप पेश आएँ, माँ बाप के साथ, बहनों के साथ, भाइयों के साथ, और जो उनके लवाहिकीन हैं, भाई के साथ भाभी है, ठीक है, बहन के साथ बहनोई है, बहन भाइयों के साथ बच्चे हैं, खाला मामू हैं, चचा फूफी हैं, ये सारे रिश्ते आपके अहम हैं और अहमियत के हामिल हैं, इन रिश्तों को छोड़िए मत, वरना इंसान दरिंदा बन जाता है, फिर वो सिर्फ अपने मफाद की बात करता है, सिर्फ अपने फ़ायदे की बात करता है। जबकि मुत्तकी की ये शान नहीं है कि वो अपनी बात करे, मुत्तकी वो होता है, तकवा वो शख्स पाता है, उसको नसीब होता है जो खैरख्वाही वाला जहन रखता है। तो सबसे पहले जो आपके किसी भी सलूक के हकदार हैं वो आपके अपने रिश्ते वाले हैं।
ठीक है, फिर आपको वक्त मिले तो फिर आप आगे बढ़ते चले जाएं, आगे बढ़ते चले जाएं। और उसके अलावा ये है कि कभी कभी तो सबके लिए आप खैरख्वाही का जज्बा रखें, कभी कभी तो आप ज़ाहिर है कभी अपनी खाला को भी पूछें क्योंकि वो ज़ेर-ए-रहम में है, कभी अपने मामू को भी पूछें। आप देखें ये हमारे लिए दर्स इबरत है, ये कुरान मजीद ने पहले बयान कर दिया कि ये सच्चा वाकया है, ये हक है। तो अल्लाह ताला हम सबको कुरान मजीद के इन वाकयात से सबक हासिल करने की और अपने लिए नसीहत हासिल करने की तौफीक दे। हम कभी भी किसी से ना हसद करें ना दुश्मनी करें, हम इस बात का ख्याल रखें कि हम तो थोड़े दिनों के लिए दुनिया में आए हैं और बहुत जल्द वापस चले जाने वाले हैं, और ये दुनिया की आर्जी ज़िंदगी के लिए हम क्यों लड़ाई झगड़ा करें, क्यों बिलावजह अपना वक्त बर्बाद करें। हम तो अपना आखरत का घर बनाने के लिए आए हैं और हम बहुत जल्द चले जाने वाले हैं, दुनिया की थोड़ी सी ज़िंदगी के लिए अपने आखरत का सौदा क्यों करें। अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक दे और सुन्नत के मुताबिक और मुत्तकी लोगों के रास्ते पर चलते हुए अपनी ज़िंदगी को बनाने की भी तौफीक दे।